देख लीजिए दोस्तों, हम लोग आए हैं JSW कैंटीन में खाना खाने के लिए। देख लीजिए JSW वाला कितना अच्छा कैंटीन बना कर रखा है ड्राइवर के लिए। ड्राइवर के लिए नहीं दोस्तों, ये सबके लिए है। कोई भी आके यहाँ खाना खा सकता है। फिलहाल हम लोग देखो आके बैठ चुके हैं खाना खाने के लिए। अभी हम खाना को ऑर्डर दिए हैं, खाना आने वाला है, आएगा कुछ देर में। ये देखिए, तब तक यहाँ का फैसिलिटी ऊपर AC भी लगा के रखा है कंपनी वाला ने। बहुत अच्छा भाई, इतना अच्छा सुविधा कहीं नहीं है। देखिए ऊपर AC दिख रहा है, देखो AC है और कितना अच्छा फैसिलिटी दिए। देखो खाना आ चुका हमारा, अभी हम खाएंगे इधर खाना भाई। उसके बाद जाएंगे गाड़ी में, थोड़ा आराम करेंगे। उसके बाद पेपर होएगा तो फ़ोन करेंगे, भाई गाड़ी लेकर आ जाओ आउट करने के लिए। तो फिर हम गाड़ी निकालेंगे। यहाँ से नासिक जा रहे हैं, नासिक का माल लोड किए हैं। देखो सेठ हैं कैंटीन का, वेटर हैं, बाकी ये सब खाना खाने के लिए आए हुए हैं। अभी हम लोग का खाना हो चुका, हम लोग चल रहे हैं भाई। अभी चल रहे हैं गाड़ी पे। देखिए कैंटीन अभी उद्घाटन हुआ है, नया कैंटीन है। कैंटीन तो जूना है मगर कॉन्ट्रैक्टर नया आया है। और ये देखिए गार्डन है कैंटीन के बाहर, कितना अच्छा लग रहा है भाई। गार्डन में बहुत अच्छा है। नमस्कार दोस्तों, मैं वड़खल से निकल चुका हूँ, अभी फिलहाल कलम्बोली में हूँ। देखिए इतना ट्रैफिक लगा है भाई। अभी नासिक जा रहा हूँ वही सलिया लोड करके। अभी इतना ट्रैफिक है दोस्तों, अभी सोचो मैं कब पहुँचूँगा यार। अभी रात में सोना भी है। कैसे कैसे चलेंगे, वीडियो में अपडेट देते रहेंगे दोस्तों। हमारी वीडियो में बने रहिए। नमस्कार दोस्तों, सभी भाइयों को नमस्कार, राम राम। अभी देखिए हम कसारा घाट में आ गए हैं, नासिक जा रहे हैं वही माल लेके। कसारा घाट में चढ़ रहे हैं भाई, देख लो घाट कैसा होता है। इधर देखिए रेलवे है जो UP इंदौर होके आता है बॉम्बे जाने के लिए, रेलवे लाइन। और देखिए ये पहाड़ी है भाई, कसारे घाट का पहाड़ी। देखिए कितना जंगल है पूरा। ये है कसारा घाट। कसारे घाट में देखिए गाड़ी बहुत स्लो चलती है क्योंकि पहाड़ी के ऊपर चढ़ना रहता है। अभी पहाड़ी पे कहीं भी चढ़ाओगे तो भाई गाड़ी स्लो ऑटोमेटिक होना ही है। तो भाई ऐसे ड्राइवर चलते हैं, अपने मौत और ज़िंदगी से खेल के गाड़ी माल पहुंचाते हैं, गाड़ी चलाते हैं। भैया आप लोग भी सब्सक्राइब कर लो करा, थोड़ा हमें भी यार खुशी मिलेगी। कहाँ मुझे भी जाने वाले कुछ भाई लोग हैं। देखिए गाड़ी सब कैसे कितने किलो चल रही हैं। अपना भी भाई 40 टन माल लोड है, तो इसके लिए किलो ही चलना पड़ता है। लो भाई देखिए सब जंगल पहाड़ी एरिया में। टर्निंग भी इतना खतरनाक बना देते हैं, गाड़ी का मौसम ही टूट जाता है यार। इतना ट्रैफिक लग रहा है। देखिए अभी लोड गाड़ी की वजह से ट्रैफिक रहता है भाई।